एक्सीडेंट होता है, तो रोड एक्सीडेंट केस में अगर डेथ हो जाती है तो आप क्लेम कर सकते हैं 2 लाख तक का। या फिर अगर बॉडी का कोई पार्ट परमानेंट डिसेबल हो जाता है, जैसे हाथ कट जाता है, पाँव कट जाता है, तो क्लेम कर सकते हैं जो इसके मिलने लिए। वाला है सर मानधन स्कीम में, जो इस श्रम की तरफ से। इसके लिए आप कोई सरकारी जॉब नहीं करते होने चाहिए, आपकी एज 18 से 40 के बीच में होनी चाहिए। अरे दर्शक বন্ধু আপন মানক সমস্ত কো আমার টেকনিক্যাল সূর্য জিরো ওয়ান রে বহুত বহুত স্বাগত। আপনকর ই শ্রম কার্ড নিহাতি থিবা, আ ই শ্রম কার্ড উপরে বহুত সারা ইউটিউব রে এবে ভিডিও প্রচার করুচন, আ যেটা কি আপনে কোহা যাচ্ছে আজ্ঞা 3000 টাকা মিলবা বলি করি, কিন্তু আপনকে দেখুন সরকারটা বাকি জায়গার বি কোহা যাচ্ছে কেন কোচে 3000 কেন কোচে 5000, কিন্তু প্রকৃত রহস্য আপন দেখলা পরে নিহাতি জানি পারবে, কিন্তু সব বেকার কথা হে পুরা পোলটা মুই আজি আপনকে সামনারে খুলে দেবি। আউ ইনে ই শ্রম কার্ড থিলারে কেন কেন মানে একচুয়ালি কেন কেন বেনিফিটটা আপন পেই পারবে সে বিষয়ে বি পুরা ফুল ইনফরমেশন আজির ভিডিওরে আপন মানে দেখবা লাগি পেই পারবে আজ্ঞা। পহলা কর দেখুলে নিহাতে চ্যানেলকে সবসক্রাইব করে নেবে, এনতা আপডেট মানে আরামসে জানি পারবে। তো দেখুন ই শ্রম কার্ডটা তার বেনিফিট একচুয়ালি কানা রয়েছে, আউ কেন মানে নিহাতি করবার যোগ্য হয়, যেন মানে গরিব দুঃখী অছন, যার ইনকম 15000 তলকে কম আছে, যার পাখে জমি বাড়ি নেই না, সে মনে একা ই শ্রম কার্ডটা করবা দরকারে। আর বহু সারা ইউটিউবরে এবে প্রচার প্রসার করুছেন আমার ইউটিউবার ভাই মনে যে আপনাকে রিনুয়েল করবা লাগে কোহা যাচ্ছে, কিন্তু রিনুয়েল সব বেকার কথা, কেবল আপন খালি অপডেটটে করে দেবে, সেটা বি আপনার নিজের মোবাইলে আপনার করে পারবে, কোনসি টেনশন নেবা কেনে পড়ে। আর আজি মুই যেটাকি কথা হয়েছে আমার ই শ্রম কার্ডর যেন তাঙ্কর টোল ফ্রি নম্বর রয়েছে, তাঙ্কর কষ্টমর কেয়ার সবই কথা হয়েছে, তো কেন কেন বেনিফিট আছে সে বিষয়ে আমি পুরা সম্পূর্ণ অপডেট আজির ভিডিওরে আপনাদেরকে জানাবা লাগি আপনারা জানি পারবে আজ্ঞা। যদি আপনারা অপডেট করবা লাগি চাহুছন তবে তাহলে আপনাদের থ্রি ডটর যে লাইন দেখি পারিবে আপনার ডেভরি সাইটে, ইনে আপনারা ক্লিক করবে, ইনে যেতবে আপনারা ক্লিক করছেন ইনে বহুত প্রকার কার অপশন পলে আসবা, তো ইনে আপনারা কানে করবে ইনে আপনার হোম উপরে ক্লিক করদেবে, ইনে যেতবে আপনারা ক্লিক করছেন আপনার এইভাবে ইন্টারফেসটা পলে হচ্ছে, তো আপনাদের বহুত প্রকার অপশন রয়েছে যেটাকি আপনারা দেখি পারুথিবে, ইনে যেটাকি কোহা যাচ্ছে পেনশন রেজিস্ট্রেশন অন মানধন, যেটাকি মানধন যোজনার আপনার 3000 টাকা লেখা পয়সা পাইবে আজ্ঞা। 3000 টাকা কেনতা হিসাবে পাইবে না, এটির লাগি সেপারেট আপনার যে অ্যাকাউন্ট দিচ্ছন ব্যাঙ্কের যে অ্যাকাউন্টটা দিয়া যাইছে সে অ্যাকাউন্টর আপনাকে অটো ডেবিট করবা পড়বা, আর প্রত্যেক মাসে আপনাকে পয়সা বাঁধা পড়বা, পয়সা বাঁধলা পরে যেতবে আপনার 60 বর্ষ পূর্বা সে সময় ভিতরে আপনার ই শ্রম কার্ডের পয়সা পাই পারবে, মানে ই শ্রম কার্ডে তো পয়সা নেই মিলে কেবল শ্রমিক মানধন যোজনা তরফর যেটা কি আপনাকে দিয়া যাবে আজ্ঞা। আর ই শ্রম কার্ডে কোনসি বেনিফিট যেটা কি নেই, কেবল 2-3টা বেনিফিট আছে, যে বেনিফিট লাগে কেবল অ্যাক্সিডেন্টাল ডেট আজ্ঞা, সেটা বি রোড অ্যাক্সিডেন্ট, যদি আপনার রোডে যাওয়া যদি জন লোকের মৃত্যু হয়ে যাবে সে জায়গায় আপনার পাইবে, কিংবা রোডে অ্যাক্সিডেন্ট হল পিরিয়ডে আপনার কোনসি গোটে অঙ্ক কটিগলা বেলে 1-2 লাখ টাকা পথে আপনার ইন্স্যুরেন্স পয়সা পেয়ে পারবে আজ্ঞা। আপনার দেখি পারুথিবে স্ক্রিনর সামনে মুই যেটা কি আমার দেখে যাচ্ছেন যে আমার ই শ্রম কার্ডর পোর্টাল যা কি তার গাইডলাইনর পেপর যেটা কি তার কেন কেন গাইডলাইন রয়েছে কেন কেন বেনিফিট মানে আপনার পাই পারবে, পহলা আকার দেখি যেটা ডেট এন্ড টু ডিউ অ্যাক্সিডেন্ট যেটা কি আপনার রোড অ্যাক্সিডেন্ট যদি হচ্ছেন বলে যা কি 2 লক্ষ টাকা পথে আপনার মানে বেনিফিটটা পেয়ে পারবে, মাসে পাইবা লাগে হলে যদি আপনার 18 বর্ষ হচ্ছে বলে আপনার তবে তাহলে প্রত্যেক মাসে আপনার 55 টাকা লেখা পে করা পড়বা, সে তারপরে যদি আপনার 60 বর্ষ পূরলা পরে আপনাকে যেটা কি আজ্ঞা 3000 টাকা লেখা প্রত্যেক মাসে আপনার 60 বর্ষ পথে পূরলা পরে আপনার পয়সা পেয়ে পারবে, ঠিক যদি 40 বর্ষ হচ্ছে বলে আপনাকে প্রত্যেক মাসে 200 টাকা লেখা আপনাকে বাঁধা পড়বা, অন 60 বর্ষ হওয়া পথে 60 বর্ষ পূরলে যেটাকি আপনার ভাতা আকারে 3000 টাকা লেখা পয়সা পাইবে, এই ভলে আছে। তো আসুন আমি কল করি বুঝিদেমা ই শ্রমর আজ্ঞা মানে কানা কৌছেন কল সেন্টার বারে তাঙ্কর মোহন টিকে শুনলে আপনার মাইন্ড বি টিকে ফ্রেশ লাগবা আজ্ঞা। ई श्रम सहित संबंधित सूचना पई एक टिपंतु श्रमजोगी मानधन पेंशन योजना सहित संबंधित सूचना पई दुई टिपंतु व्यापारी और स्वरोजगार व्यक्ति पई राष्ट्रीय पेंशन योजना सहित संबंधित सूचना पई तीन टिपंतु ई श्रम हेल्प डेस्क रे कॉल करितिबार धन्यवाद। ई श्रम सहित संबंधित सूचना पई आमर वेबसाइट www.esrama.gov.in को जानतो। नमस्कार ईश्रम सहायता केंद्र में आपका स्वागत है, मैं अनु आपकी किस प्रकार सहायता कर सकती हूँ? हाँ मैडम नमस्कार, मैं उष्टे प्रणा बात कर रहा हूँ, इस श्रम के कार्य के बारे में थोड़ा जानकारी चाहता हूँ मैडम। जी सर बताइए क्या जानना चाहते हैं?
तो मैडम देखिए, ई श्रम कार्ड एक आदमी बंदा लेने से उसमें क्या क्या बेनिफिट मिल रहा है उसके बारे में थोड़ा मुझे डिटेल बताइए मैडम। ओके सर, निश्चिंत रहिए, आपको बताना चाहूंगी। श्रम कार्ड सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है और इसमें आपको दो बेनिफिट है, जॉब से रिलेटेड और पेंशन से रिलेटेड। सर, हाँ जॉब से रिलेटेड बेनिफिट आपका एनसीएस में है, नेशनल करियर सर्विस। इसमें आप अपने श्रम के यूएन नंबर के थ्रू रजिस्ट्रेशन करके जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं अपने प्रोफेशन के अकॉर्डिंग। जी मैडम, जॉब से रिलेटेड जानकारी लेना प्राइवेट जॉब होगा या गवर्नमेंट जॉब? सर, जॉब से रिलेटेड जानकारी लेनी है आपको तो आप 1514 नंबर पे कॉल कर लीजिएगा, 1514। इस नंबर पे आपको वहाँ पे जॉब से रिलेटेड जानकारी मिल जाएगी, आपकी कॉल एनसीएस डिपार्टमेंट में लगेगी, वहाँ पे आपको जॉब से रिलेटेड जानकारी मिल जाएगी जी। और दूसरा जो बेनिफिट है पेंशन से रिलेटेड है, ये मानधन में है, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, ये ओल्ड एज पेंशन स्कीम है। अभी अगर आपकी एज 18 से 40 के बीच में है तो आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसमें आपको अपनी एज के अकॉर्डिंग पैसे कॉन्ट्रीब्यूट करने पड़ते हैं 60 साल तक। 60 साल पूरे होने के बाद आपको पेंशन मिलना स्टार्ट होती है, मंथली 3,000 जी मैडम, जी। तो मैडम और एक बात, मैंने उसका गाइडलाइन देख लिया अभी नेट के ऑन करके पीपीएम श्रम के मानधन पोर्टल पे जाकर, तो उसमें लिखा है एक्सीडेंट का बेनिफिट मिल रहा है, तो वो कितना दूर सही है? हाँ जी सर, एक्सीडेंट केस में अगर रोड एक्सीडेंट होता है तो रोड एक्सीडेंट केस में अगर डेथ हो जाती है तो आप क्लेम कर सकते हैं 2 लाख तक का। या फिर अगर बॉडी का कोई पार्ट परमानेंट डिसेबल हो जाता है, जैसे हाथ कट जाता है, पाँव कट जाता है, तो क्लेम कर सकते हैं। इसके अलावा किसी केस में नहीं है, सिर्फ हाँ, नहीं वो, एक्सीडेंट केस में है। हाँ, तो उनमें से मैडम वो कैसे क्लाइम कर सकता है? तो यहाँ पे तो कोई श्रम कार्ड का सेंटर भी नहीं है ना मैडम, तो वो कैसे हम सर, अगर क्लाइम? क्लेम करवाना हो आपको तो क्लेम यहाँ पे कंप्लेंट करवा सकते हैं आप क्लेम के लिए। फिर उसके बाद आपको मैसेज आता है, जैसे आप कंप्लेंट करवाते हैं उस टाइम पे एक मैसेज आता है, वो आपका कंप्लेंट नंबर होता है। उसके बाद कुछ दिनों के बाद आपको दूसरा मैसेज आता है, तब अगर जब मैसेज आएगा आपको, आप चेक करते हैं तो आप कॉल बैक कर सकते हैं यहाँ पे कि आपको दूसरा मैसेज आ गया है। तो आपको इसके आगे का प्रोसेस बता दिया जाता है कि कैसे कैसे करना है आपको। जी मैडम, तो मैडम एक बात मैं जानना चाहता हूँ, तो हम, मैं यहाँ से समझ पाया कि जब भी कोई बंदा एक्सीडेंट हो जाता है तो उनमें से कल करके आपको कंप्लेन दर्ज कर सकता है ना? हाँ जी सर, अगर रोड एक्सीडेंट केस में डेथ होती है तो ही कर सकते हैं। हाँ, और नॉर्मल डेथ होने से केवल नहीं नहीं सर, नॉर्मल डेथ में नहीं होता ओनली फॉर एक्सीडेंट? जी सर, ओनली रोड एक्सीडेंट। हाँ, एंड अगर एक्सीडेंट में कोई बॉडी का पार्ट परमानेंट डिसेबल हो जाता है, डेथ नहीं होती है, कोई पार्ट डिसेबल हो जाता है तो क्लेम कर सकते हैं। अगर जैसे एक्सीडेंट होता है और इलाज चल रहा है हॉस्पिटल में, तो उस केस में कोई बेनिफिट नहीं है। इलाज चलेगा, केवल मरने के बाद ही पैसा मिलेगा नॉमिनी को? सर, अगर जैसे डेथ हो जाती है तो मिलता है, या फिर किसी का हाथ कट जाता है एक्सीडेंट में, पाँव कट जाता है, तो उस केस में मिलता है, इसके अलावा और किसी केस में नहीं मिलता। जी, ठीक है इसके मैडम। अलावा और कोई सहायता चाहते हैं श्रम से संबंधित? मैडम और एक बात जानना चाहता हूँ, तो उनमें से कितना मंथली इनकम होना चाहिए जो 3,000 रुपया जो मिलने वाला है मानधन स्कीम में जो इस श्रम की तरफ सर, से? इसके लिए आपको सरकारी जॉब नहीं करते होने चाहिए, आपकी एज 18 से 40 के बीच में होनी चाहिए मानधन में रजिस्ट्रेशन करने के लिए। 18 से 40 के बीच में की एज में आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आपको सरकारी जॉब नहीं करते होने चाहिए, आपके नाम पे जमीन नहीं होनी चाहिए, और आप ईपीएफओ या ईएसआई के मेंबर नहीं होने चाहिए, कोई इनकम टैक्स पे नहीं करते होने चाहिए, तो ही आप उसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं जी। और मैडम एक बात जानना चाहता हूँ, मान लीजिए मैं आज इस श्रम मानधन योजना कर लिया, श्रम योगी मानधन योजना, मैडम जो आप जो 3,000 बेनिफिट बोल रहा है वो तो बैंक से ऑटो डेबिट होने वाला है, तो फिर जी अगर आपको किसी को, मान लीजिए मेरे पास पैसा नहीं होगा तो उस टाइम नहीं बांध सकता हूँ, तो उसमें क्या सिलेंडर कर सकता हूँ क्या? सर, अगर आप एग्जिट होने की बात कर रहे हैं कि अगर जैसे भी रजिस्ट्रेशन कर देते हैं आप, कुछ टाइम के बाद आप एग्जिट होना चाहते हैं उसमें से, आप ये कहना चाह रहे हैं? नहीं, क्या है ना कि मैडम मैं करने से पहले पूरा पूरी तरह का जानकारी चाहता हूँ, क्योंकि तब जाकर मैं किसी भी काम पे करता हूँ ना, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। सर, पेंशन से रिलेटेड जानकारी लेनी है आपको तो इसी नंबर पे कॉल कट करके फिर से कॉल लगाइए और 2 नंबर दबा दीजिएगा, आपकी कॉल मानधन के हेल्पलाइन में कनेक्ट हो जाएगी, वो आपको डिटेल में बता देंगे इसके बारे में। ठीक है मैडम, ठीक है, थैंक यू, तो आप वहाँ पे पेंशन जी, ठीक है मैडम, रखता हूँ। ओके सर, इस कॉल के कटने के बाद आपको फीडबैक कॉल आएगा, 1 से 5 तक रेटिंग कर सकते हैं। श्रम सहायता केंद्र में कॉल करने के लिए धन्यवाद, आपका समय शुभ रहे। आपका भी मैडम, थैंक यू।